अब बस मैं पहुंचने ही वाला हूँ। मुझे लगता है अंधेरा होने वाला है। मुझे एक बेहद ही खूबसूरत एहसास देसी टर्रा पिलाएगा आज इन्हें इंडिया का। आजा, आजा, आजा। मुझे लग रहा है कि मुझसे बोला भी नहीं जा रहा। जिम्मी जिम्मी आजा आजा आजा। I came from India, but I'm Japanese. अब हम निकलते हैं उन पहाड़ों की तरफ और अब बस मैं पहुंचने ही वाला हूँ इन पहाड़ों के बीच में। और जैसे कि आप देख सकते हैं नज़ारा, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। और ये किसी जन्नत से कम नहीं है। तो अगर आप घूमने के शौकीन हैं और ऐसे ठंडे इलाके में आप आना चाहते हैं तो आप अलमाती मेडो ज़रूर आए। ये देखिए, और ये मेरी लाइफ का पहला एक्सपीरियंस है जो कि मैं लाइव ऐसे स्नोफॉल होते हुए देख रहा हूँ। मेरे पास वर्ड्स भी नहीं है इस फीलिंग्स को बयां करने के लिए। मतलब लाइफ में पहली बार मैंने ऐसे स्नोफॉल देखा है जो कि अभी काफ़ी हल्का है। हल्की हल्की बौछारें मेरे चेहरे पर जो लग रही है और जो इसका एहसास है, आई एम फीलिंग ऑसम नाउ। बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा अनुभव है मेरे लिए। अब चलते हैं थोड़ी और ऊपर की ओर, क्योंकि अब शाम का समय हो चुका है, 6 बज चुके हैं और अंधेरा होने वाला है। अब तो मैं जल्दी जल्दी कोशिश करूंगा आपको थोड़ा ऊपर तक ले जाने की। ठंड काफ़ी है और मैं आ चुका हूँ इस वक्त स्नो के बीच में। और इस वक्त ठंड काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, इसलिए मैंने अपनी कैप निकाली है ठंड से बचने के लिए। और ये देखिए स्नो। और अब मुझे लगता है अंधेरा होने वाला है। मुझे यहाँ से अब चलना चाहिए, क्योंकि अगर रात हो गई तो मुझे यहाँ से उतरने में काफ़ी मुश्किल हो सकती है। तो अब मैं कोशिश करता हूँ उतरने की जल्दी जल्दी। और अब चलते हैं बस की ओर, क्योंकि 6 बजे की मेरी बस है वापस जाने की। और अगर वो बस मिस होती है तो उसका फ़ाइन है यहाँ पर इंडियन रुपीस में 20,000। तो मुझे चलना चाहिए थोड़ा जल्दी। और नीचे उतरते उतरते जो नज़ारा देखने को मिला, क्योंकि स्नोफॉल काफ़ी तेज़ हो चुका है, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, एक बेहद ही खूबसूरत एहसास स्नोफॉल का, जो कि मेरी लाइफ में मैंने पहली बार एक्सपीरियंस किया है। अभी तक मैंने लाइव कभी ऐसा स्नोफॉल देखा नहीं था। पीछे बर्फ़ से ढके पहाड़ जो कि अब विजिबिलिटी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, दिख नहीं रहे। बहुत ही खूबसूरत। और अब ये मेरी बस आ चुकी है और स्नोफॉल काफ़ी तेज़ हो रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और
मैं एक बार फिर यही कहना चाहूँगा कि मेरी लाइफ का पहला एक्सपीरियंस है जो कि मुझे बहुत बेहद खूबसूरत लगा। और अब मुझे ज़रूरत है कुछ हॉस्टल के रूम में जाने के बाद रम लेने की शायद, क्योंकि यहाँ ठंड काफ़ी है और मुझे पक्का मुझे लग रहा है कि मुझसे बोला भी नहीं जा रहा है इस वक्त। और अब इको बस से उतरकर मैं यहाँ पर बस स्टैंड पर आया हूँ, जो कि मैं 12 नंबर की बस से यहाँ तक आया था। तो अभी मैं 12 नंबर की बस का वेट कर रहा हूँ यहाँ पर। और बस में आते ही अब मुझे जल्दी से जल्दी घर जाना है, मतलब हॉस्टल के रूम में, क्योंकि मुझे बहुत ठंड लग रही है। और ये हमारे दोस्त अब हमें लगभग अलविदा कहने वाले हैं। से समथिंग मैन, से समथिंग, सिंग हिंदी सॉन्ग। ठंडा ठंडा, बहुत ठंडा है। बहुत, ये भाई साहब कह रहे हैं बहुत ठंडा है। अब ये जाके पियेंगे ठर्रा, देसी ठर्रा पिलाएंगे आज इन्हें इंडिया का। अरे कुछ नहीं Do you want drink? Alcohol? Yes, sure. Yes, yes, we will drink now. Okay. और अब हम बैठ चुके हैं अपनी 12 नंबर की बस में। और जैसे कि टिकट का मैंने बताया था आपको कि यहाँ पर टिकट हम ले नहीं सकते, क्योंकि उतरते वक्त सीधा ड्राइवर को हमें देने पड़ेंगे। और यहाँ के लोकल लोगों के लिए ऐसी कुछ मशीन लगी हुई है कार्ड पंचिंग, तो जैसा हमारा मेट्रो में मेट्रो कार्ड होता है लगभग उसी प्रकार का ये लग रहा है मुझे कुछ कार्ड का सिस्टम यहाँ पर। और अब हॉस्टल जाते हुए मुझे कुछ मेरे फ्रेंड्स, इंडियन फ्रेंड्स मिले, कुछ इंडियन लोग, जैसे ये भाई है। आप इंट्रोडक्शन दो भाई आप अपना। Hi, my name is Siddharth Gausa. I am from Rajasthan, Udaipur. हेलो Santosh from Udaipur. तुषार। ये भाई हमारे राजस्थान से हमारे हिंदुस्तान का नाम रोशन करने के लिए यहाँ पर आए हैं। तो भाइयों से मिलके काफ़ी अच्छा लगा। मिले इनसे, इन्होंने कुछ बताया हमें यहाँ इंडियन रेस्टोरेंट के बारे में। और भी आ रहे हैं अभी, ये देखो कुछ और भाई भी आ रहे हैं। तो चलिए भाई मिलते हैं फिर, ठीक है, कल मिलते हैं। ओके बाय। यहाँ की स्ट्रीट पर चलते हुए हमें कुछ कजाकिस्तान के लोग मिले जो कि बहुत ही फनी है, जैसे कि हे जिम्मी जिम्मी जिम्मी, आजा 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 आजा, जिम्मी जिम्मी जिम्मी। तो आप देख सकते हैं पी केयरफुल। अब Jimmy, can you say Jimmy? Really? Oh, Really good. I love Indian Loud. anime. Japan films, этот very good. Very good. Really. Jimmy. Yeah, really. Aja. No jokes. Really. I love. We love Kazakhs. I love indie film. ये भाई साहब कह रहे हैं मुझे हिंदी फिल्में बहुत पसंद है। मैं इनके मुंह से शराब की बड़ी ही गंदी बदबू आ रही है। Thailand. Bollywood punch. Yeah. ये भाई साहब कह रहे हैं कि बॉलीवुड की मूवी में ऐसे पंच होते हैं। अगेन वन मोर Brother. Jimmy. Aja. Jimmy. Brother. Say. English. Russia. No. Say. So. Bastard. Friends. Bastard. और ऐसे ही स्ट्रीट पे चलते हुए कुछ कजाकिस्तानी लोग मिले जो कि ये भी जानते जिम्मी आजा।